नमस्कार दोस्तों, नड्डा ऑटोमोबाइल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हितेश नड्डा आज फिर से आपके लिए एक नई वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ। ये वरना 2009 मॉडल CRDI डीजल इंजन है, तो इसमें नॉइस आ रही है, कुछ इंजन में से नॉइस आ रही है। इसको हम चेक करेंगे, डायग्नोस करेंगे। जो कार है ये 1,25,000 किलोमीटर चल चुकी है, तो नॉइस जो है टाइमिंग चेन की लग रही है। तो इससे पहले हम इसके इंजेक्टर जो है निकालेंगे, उसके बाद इसका ऊपर वाला टैपेट कवर और उसके बाद टाइमिंग प्लेट खोलेंगे। ये एक एक करके हम चारों इंजेक्टर इसके निकालेंगे। हमने इसको ढीले कर लिया है और उसके बाद ये टाइमिंग प्लेट हम इसकी अलग करेंगे। कंटिन्यू ये वीडियो देखते रहें। तो ये हमने इसका टैपेट कवर निकाल लिया है, जिसकी कैम शाफ्ट है इनटेक और एग्जॉस्ट की, और हम इसका टाइमिंग प्लेट निकालने वाले हैं और इसकी बेल्ट उतारेंगे, बेल्ट टेंशनर और पुली उतारेंगे। और ये हमने इसका टाइमिंग प्लेट निकाल ली है। ये इसकी दोनों कैम की गरारी है और इसके टाइमिंग चेन है। दो इसमें टाइमिंग चेन रहती है, एक पंप से कैम शाफ्ट के लिए और एक क्रैंक से हाई प्रेशर पंप के लिए। ये नीचे वाली टाइमिंग चेन है। और मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये नॉइस कर रही थी, घिस चुकी थी। इसके जो गाइड्स हैं वो घिस चुकी थी, उसके साथ टाइमिंग चेन घिस के चलती थी, तो ये बहुत ज़्यादा नॉइस करती थी। और ये इसका नया टाइमिंग चेन का टेंशनर है। ये दोनों दो टेंशनर होते हैं इसमें, और ये इसका गाइड है, चेन गाइड। तो हमने ऊपर वाली चेन ऑलरेडी फिक्स कर दी है। इसको इसके टाइमिंग मार्क पे फिक्स करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो हम सब सारी फिटिंग करने के बाद हमने गाड़ी स्टार्ट कर ली है। स्टार्ट करने वाले हैं हम गाड़ी को, तो कंटिन्यू ये वीडियो देखते रहें। अब इसमें इंजन ऑयल फिल करेंगे, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करेंगे। तो गाड़ी हमने स्टार्ट कर ली है, नॉइस फ्री है। इसमें से कोई भी इंजन की कोई एक्सेस नॉइस नहीं है, बिल्कुल साइलेंट है। इसका हम रोड टेस्ट लेने जा रहे हैं। कंटिन्यू ये वीडियो देखते रहें। गाड़ी बिल्कुल साइलेंट है, पहले जैसी है, नए इंजन जैसे होता है वैसे ही है। बिल्कुल साइलेंट है, परफॉर्मेंस बिल्कुल ओके है। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरे YouTube चैनल नड्डा ऑटोमोबाइल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच।